आज हम इंग्लिश में साउंड ऑफ ए करेंगे। तो मैं आपको डिक्टेशन बोलूँगी। जैसे है बैट, तो ब की आवाज़ आ रही है, ब के लिए हम कौन सा वर्ड यूज़ करेंगे? बी। तो लिखेंगे BAT बैट। नेक्स्ट है कैट, तो क की आवाज़ आ रही है, क के लिए सी भी यूज़ होता है और कई बार के भी। तो यहाँ हमने सी यूज़ करना है, CAT कैट। नेक्स्ट है फैट, फ की आवाज़ आ रही है, तो फ के लिए हम यूज़ करेंगे FAT फैट। नेक्स्ट है हैट, ह की आवाज़ आ रही है, तो ह के लिए हम यूज़ करेंगे HAT हैट। नेक्स्ट मैट, म की आवाज़ आ रही है, तो म के लिए यूज़ होएगा MAT मैट। नेक्स्ट रैट, र की आवाज़ आ रही है, तो हम इसे क्या यूज़ करेंगे? RAT। बाकी की 2 लाइंस आपको मैं दिखा रही हूँ। पेरेंट्स ने बच्चों को यहाँ से बोल के इसकी डिक्टेशन करवानी है।